आज हमारे साइट पर पृष्ठ आया फुटिंग की कंक्रीटिंग से पहले। वेलकम टू डे 21 ऑफ कंस्ट्रक्शन। आज पूजा करके हमने फुटिंग स्टार्ट की हमारी साइट 1 की, जो हम पहले का साइट है ना, उस साइड में हम फिर से आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फुटिंग बना रहे हैं। ये स्लोप्ड फुटिंग है और इसका रेशियो हमने M20 लिया है, मतलब 1:1.5:2, पर ऑन साइट 1:2:3 लिया जाता है। ये मुझे आज समझा। शाम की 6:30 बजे हमारी फुटिंग कंप्लीट हुई।